हेलो गाइस, तो आज हम बनाने जा रहे हैं पोहा की रेसिपी। तो पोहा के लिए सबसे पहले हम प्याज को बारीक काट लेंगे। प्याज को काटने के बाद अब हम हरी मिर्च को काट लेंगे। हरी मिर्च काटने के बाद अब हम टमाटर काट लेंगे और फिर तेल रख देंगे। तेल में जीरा, फिर प्याज को लाइट ब्राउन होने तक पकाएंगे। इसको पकाने के बाद अब हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे और टमाटर डाल देंगे। फिर सारे बेसिक मसाले ऐड करेंगे, जस्ट लाइक हल्दी, मिर्च, गरम मसाला और नमक। उसके बाद अब इसमें पोहा डाल देंगे, जो कि हमने पहले से ही धो कर रखे हुए थे। I wanna hear about everything you're